आ जो मैं दूधी जो भैया ये दूधी का बीज कौन सा कौन सा वेराइटी ये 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 क्या देखो और ये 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 क्या ये ओह लाल मक्का रींगणा चोरी बिहार है એ આમાં આ પણ આ 50 જતના બિહરણ હું આવી રીતે પેકેટ આવે છે એક પેકેટ આપણે લઈ લેસી હા કાર્ડ છે હવે તમે જોઓ આ જો અંદર દુધી જો દુધી ગલકા ઘીસורה કારેલા ગમમી વેલાવારી બધી આઈટમ ટમેટા પપયા આ બધું બિહરણ છે તો તમે જોઓ આપણે ઓ કેળા જોઓ કેળા ભીંગણા જોઓ ઓહો આ ભીંગણા હે ક હું મા વિડિયો બનાવસી તમે જોઓ કે દુધી કારેલા ગલકા બધાય પાકના તમને આપણે ભાઈને કઈક આપને બતાવે तो नमस्कार किसान भाइयों आज हम आपको बताने जा रहे हैं जो भारत में विलुप्त तो होने वाले जो वैरायटी है जैसे देसी वैरायटी है देसी बीज है देसी बीज का हम काम करते हैं तो आपको संक्षिप्त रूप में बताता हूँ कि हमारा कार्य क्या है हमारा कार्य ऐसा है कि जो भारत में विलुप्त तो होने वाली जो देसी किस्म के जो वरायटी है जो लिफी वेजिटेबल है फ्रूट वेजिटेबल है क्रिपर वेजिटेबल्स है जो भी अभी ऐसा वैरायटी है जो भारत में कभी कहीं भी नहीं मिल रहा है किसान भाइयों को तो जो देसी बीज है बचाना है बढ़ाना है ये कार्य हम करते हैं तो हम महाराष्ट्र से है महाराष्ट्र में पंडरपुर में सोलापुर डिस्ट्रिक्ट में हम आते हैं पहले से स्टार्ट करूँ महाराष्ट्र में हम पंडरपुर में सोलापुर डिस्ट्रिक्ट में हमारा कार्य करते हैं इधर हमने देसी बीज बैंक बनाया है उसमें ऑल लिफी वेजिटेबल फ्रूट वेजिटेबल क्रेपर जो भी हम भारत में विलुप्त होने वाली वरायटियों को बचाते हैं और बढ़ाते हैं और किसान भाइयों को उसका बीज देते हैं तो इधर हमने किसान भाइयों के लिए लाइव डेमो प्लॉट किया है इधर कम से कम 26 वैरायटी का जो कद्दू रहता है।, तो है किसान के ने देखने के लिए और लिपि वेजिटेबल धनिया हो गया पुदीना हो गया बैंगन हो गया मिर्ची हो गया पालक हो गया और बहुत से ऐसे किस्म की मेथी हो गया किस्म के वैरायटी है जो देसी वैरायटी है भारत में अभी कहीं भी उसका बीज नहीं मिल रहा है क्योंकि विलुप्त ही हो गया है तो हमारा मतलब हर एक का ऐसा होना चाहिए कि जो देसी वैरायटी हो बचाना है वो बढ़ाना है अगर अगले पीढ़ी के लिए कुछ आपको देना है तो आप आपका देसी बीज दे के जा सकते हैं ना तो हम नहीं बचाएंगे तो खत्म हो जाएगा नहीं मिलेगा तो ऐसे वैरायटी हमने यहाँ पर लगाई जैसे चौलाई हो गया जो भी देसी और देसी में गुणधर्म और उसका जो साइज हो गया उसका जो टेस्ट हो गया तो सबसे बढ़िया बोले तो देसी वैरायटी का टेस्ट है जो हमने हमारे दादा पर दादा खाते थे पर अभी नहीं मिल रहा है क्योंकि अभी रसायन मुक्त मतलब रसायन तो आ गया और हाइब्रिड बीज आ गया जमाना आ गया इसलिए उसका बीज नहीं मिल रहा है देसी का अगर आपको बीज चाहिए तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हो गुजरात में जामनगर में भी चाहिए तो अक्सर भाई वो, आ, एग्रो आ, इनका है सागर भाई का तो उधर भी आपको मिल जाएगा और किसान भाइयों को मैं एक ही बताना चाहता हूँ ऐसा नहीं है कि देसी बीज है तो आपको बड़े पैमाने मतलब बीज तो पहले नहीं मिल रहा है ये तो बड़ी खंत है तो आप क्या कर सकते आपके घर में बताना चाहता हूँ कि आप क्या करिए जो हमारा फैमिली है जैसे हमारा भाई हो गया बहन हो गया माता पिता हो गए इनको क्या करना है आपको विषमुक्त तरीके से किचन गार्डनिंग बनाना है अपना खुद का परस बाग बोलते हो जिसको किचन गार्डनिंग हम बनाते हैं उस तरीके से अपने को बनाना है इसलिए मैंने एक किट किया है परस बाग का इसमें ऑल लिफी वेजिटेबल फ्रूट वेजिटेबल क्रेपर वेजिटेबल इसका मेन पर्पज यही है कि एक साल में हम जितना तरीके से खाते हैं जो भी बीज फल हो गया फूल हो गया जो भी वेजिटेबल होगा जो खाते हैं उसमें आप पूरा इंक्लूडिंग तो आप वो लगा सकते हैं विष मुक्त तरीके से उगाना है विष मुक्त तरीके से ही खाना है और उसका बीज देसी बीज देसी आगे बढ़ाना है और बचाना है यही में। अगर आपको चाहिए तो आप में जामनगर में अक्सर एग्रोसिड्स बोल के है वहाँ पर भी हमारा आपको मिल जाएगा बीज और सागर भाई बोल के उनका नाम है आप वहाँ से मंगा सकते हैं और अगर आपको ऑल इंडिया डिलीवरी चाहिए तो ऑल इंडिया डिलीवरी भी मिलेगा मेरा नंबर है आपने इंफॉर्मेशन पी भाई તો તમે જોવો કે એ ભાઈને આપણે આભાર કહેવો જોઈએ કે આપણે આ બધી દેશી આપણી પરંપરા જૂની જે જૂના બિયારણ હતા એ હવે વિલુપ્ત થતા જાય માં આપણે ચડી ગયા તો હવે પાછા આપણે જૂના જે પૂરા પૂરા પોષણ પોષક તત્વ વાળા વેજીટેબલ હતા તમે જુઓ આ વિશોડા આજે તુરિયા કે તુરિયા ગલકા દુધરી તમે જુઓ તો આ ભાઈ નો આપણે આભાર માની